दोस्तों आपके फ़ोन का आवाज़ 500 गुना तेज़ हो जाएगा। जैसे कि क्या होता है कि जब हम अपना नया नया फ़ोन लेते हैं तो उस वक्त हमारे फ़ोन से आवाज़ बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन जैसे जैसे हमारा फ़ोन पुराना होते जाता है वैसे वैसे ही हमारा जो स्पीकर का आवाज़ है वो दब जाता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है और कैसे हम इसे सही कर सकते हैं और पहले से भी बेहतरीन अपना फ़ोन का साउंड कैसे कर सकते हैं, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखो बिना स्किप किए हुए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट सेक्शन में नाइस ऑसम या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो। तो चलिए मैं आपको फटाफट बता देता हूं कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हो, इंक्रीज कर सकते हो दोस्तों। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले एक एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में आपको इंस्टॉल करना होगा, जो कि ये एप्लीकेशन है और मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आसानी से आप वहां से अपने फ़ोन में इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। और जैसे ही आप अपने फ़ोन में इसे इंस्टॉल कर लोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लीन स्पीकर। दरअसल दोस्तों इस एप्लीकेशन का काम यह है कि आपके फ़ोन के स्पीकर में जो डस्ट चला जाता है, पानी चला जाता है, पसीना चला जाता है, तो उसकी वजह से हमारा जो फ़ोन का जो स्पीकर में थोड़ा थोड़ा छेद होता है, जो होल होता है वो जो है भर जाता है, जिसके बाद जो वो आवाज़ जो है बहुत ही कम आता है दोस्तों। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को खोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको क्या करना है, क्लीन स्पीकर पर क्लिक करना है और आपको अपने फ़ोन का जो साउंड है वो तेज कर देना होगा, पूरा फुल कर देना है। और आपके जो फ़ोन का स्पीकर है दोस्तों उससे अलग अलग टाइप का फ्रीक्वेंसी निकलेगा, जिसके बाद जो भी डस्ट, जो भी कुछ भी चला गया होगा वो सब झर कर बाहर निकल जाएगा। लेकिन एक बात का आपको ध्यान देना होगा कि जिस साइड आपका स्पीकर है, मान लीजिए कि मेरे फ़ोन का पीछे यहाँ पर स्पीकर है, तो मैं अपने फ़ोन को इस तरह से सीधा रखूंगा, ठीक है। अगर आपके फ़ोन के इस साइड में है या फिर पीछे है तो आपको उसी तरह से झुका कर रखना होगा अपने फ़ोन को, ताकि जो डस्ट है, जो भी जम गया है स्पीकर में, वो सब आसानी से निकल सके, ठीक है। तो इसे आपको पूरा होने तक इंतजार करना होगा। देखिए यहाँ पर क्लीनिंग लिखा हुआ है, और जब ये भर जाएगा तो मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पर लिख दिया इज इट रिपेयर्ड। तो यहाँ पर आपको दो दो ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट का और यस का। तो लेकिन आपको यहाँ पर यस नहीं करना है, आपको 2 बार और करना होगा। कम से कम आपको इस चीज़ को 3 बार अपने फ़ोन में करना है, और करने के बाद ये आपका जो फ़ोन का साउंड है वो पहले के जैसा हो जाएगा। जैसे आपका पहले फ़ोन नया नया जब फ़ोन लेते हो तो उस वक्त जैसा साउंड रहता है उससे वैसा हो जाएगा। लेकिन अगर आपको इससे भी ज़्यादा साउंड करना है तो उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन अपने फ़ोन में और इंस्टॉल करना होगा, जो कि मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप इंस्टॉल कर लेना। और जैसे ही अपने फ़ोन में इसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको सेटिंग्स में आ जाना है। जैसे ही सेटिंग्स में आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों ये 80% पर अगर आपके फ़ोन में सेट है तो आपको इसे क्या करना है, 60 पर सेट कर देना है। ये मैंने 60 पर सेट कर दिया। अब सिंपल यहाँ पर बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद ये जो आपका वॉल्यूम है ये आपका मेन वॉल्यूम हो गया, तो इसे आपको फुल कर देना है। और फुल करने के बाद आप अपने फ़ोन में एक किसी भी सॉन्ग को प्ले कर लो, किसी भी गाना को बजा लो, और उसके बाद आपको यहाँ पर इसे चेक करना है। ये जो बूस्ट है आपको 20% से यहाँ पर चेक करना है, 20% पर आपको करना है और देखना है कि आपका जो फ़ोन का साउंड है वो बढ़ा है या फिर नहीं। अगर अभी भी आपको कम लग रहा है तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा और बढ़ाना है, 30 आपको कर लेना है। तो इसी तरह से आपको बढ़ा बढ़ा कर देखना है कि आपके फ़ोन के स्पीकर का जो कैपेसिटी है वो कितना है। अगर ज़्यादा अगर बढ़ा दोगे तो आपका फ़ोन का स्पीकर फट सकता है। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि आप जो है 40 से 50% तक ही रखना। देखिए यहाँ पर 40% हो जाएगा, ठीक है। अगर 50 रखना है तो 50 तक रखना, इससे ज़्यादा मत करना, ठीक है। आपका फ़ोन का स्पीकर बहुत तेज आवाज़ करेगा दोस्तों। तो यही दो ट्रिक था, यही दो एप्लीकेशन है जिसकी वजह से आपका जो फ़ोन का साउंड है वो 500 गुना तक तेज हो जाएगा। तो एक बार जरूर ट्राई करना। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।